वेलकम बैक फ्रेंड, आपका स्वागत है मोटोक्रॉस एसपी में। आज हम लोग की इस वीडियो पर बात करेंगे होंडा फोर्जा 300 के बारे में, जो कि इंडिया का फर्स्ट ऐसा स्कूटर है जो कि 300 सीसी के अंदर आता है। जो कि कंपनी ने 4 स्कूटर को सोल्ड किया था, जो कि सोल्ड आउट हो गया है। कंपनी ये देखना चाहती थी कि होंडा फोर्जा को कोई इंटरेस्ट देता है कि नहीं, क्योंकि बहुत जन इंटरेस्ट दिया था। अभी कंपनी ने प्लान कर लिया है कि होंडा फोर्जा को इंडिया में ये ज़रूर लॉन्च कर देगी बेसिक कंप्लेंट मॉडल के साथ, जो कि नेक्स्ट ईयर लॉन्च होगा। जो कि बहुत ही बुरा बात है, जो कि इस साल लॉन्च हो जाता तो बहुत ही अच्छा बात होता। जो कि नेक्स्ट ईयर लॉन्च हो जाएगा, जो कि कुछ ही महीना बाकी है जो कि लॉन्च होने के लिए। और इसमें आपको जो कि सिलेक्टेबल टॉर्क कंट्रोलर आपको मिल जाता है, जो कि इसका प्राइस बहुत ही हाई है, जो कि 4.5 लाख इसका है, जो कि बहुत ही प्राइस हाई है। जो कि एक तो टूर स्कूटर भी है, जो कि टूरिंग के लिए भी आपको बहुत ही बेस्ट स्कूटर होने वाला है। चलिए थोड़ा बहुत इसका परफॉर्मेंस इंजन की तरफ जाते हैं। इसमें आपको इंजन होगा जो कि 279 सीसी का इंजन होगा, जो कि लिक्विड कूलेड फ्यूल इंजेक्टेड सिस्टम आपको मिल जाता है। 4 वोल्ट का इंजन होगा, जो कि इसका पावर डिलीवर करेगा 25.1 bhp का, और इसका टॉर्क होगा 27.2 Nm का। और इसमें आपको मिल जाता है, और सिस्टम में आपको मिल जा जो कि इसमें आपको सिलेक्टेबल टॉर्क कंट्रोल आपको मिल जाता है। और इसमें आपको बता दूं कि ट्यूबलेस स्टील फ्रेम आपको मिल जाएगा, जो कि 33 mm का टेलीस्कोपिक फोर्क आपको मिल जाता है, जो कि 7 स्टेप एडजस्टेबल ट्विन रेयर्स अब्जॉर्बर मिल जाता है, जो कि रेयर सस्पेंशन में। और इसमें आपको 14 इंच का रेयर टायर आपको मिल जाता है, और फ्रंट में 15 इंच का फ्रंट व्हील मिल जाता है। और जो कि लार्जेस्ट स्कूटर है, जो कि बहुत ही बड़ा स्कूटर, दिखने में बहुत ही बड़ा लगता है स्कूटर, जो कि एक तो मैक्सी स्कूटर है जो कि। और इसका बता दूं कि जो कि डिस्क में आने वाला है, जो कि डुअल डिस्क में आने वाला है, और डुअल चरण एबीएस के साथ, जो कि बहुत ही अच्छा बात है। जो कि 300 सीसी का स्कूटर है, बिना एबीएस का मज़ा नहीं आता, जो कि सेफ्टी भी बहुत ही ज़रूरी है। इसका अदर फीचर की बात कर लेते हैं, जो कि हाई परफॉर्मेंस स्कूटर है। इसमें आपको इलेक्ट्रिक स्क्रीन आपको मिल जाता है, जो कि स्टोरेज कैपेसिटी होगा 2 फुल फ्रेम हेलमेट का होगा, और डीजी एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिल जाता है, जो कि डिजिटल भी शो होगा और एनालॉग भी मिल जाता है। और अगर एनालॉग में बात करें तो जो कि स्पीडोमीटर एंड ड्रिप काउंटर डायल आपको एनालॉग में आपको शो करेगा, और डिजिटल में आपको शो करेगा लाइक ओडोमीटर 3 मोड में आपको मिलेगा। रेंज, करंट, माइलेज, ट्रिप मीटर, एवरेज माइलेज, एम्बिएंट टेम्परेचर, थर्मोमीटर एंड बैटरी सेंसर आपको इसमें आपको शो करेगा डिजिटल में, जो कि बहुत ही अच्छा स्कूटर, जो कि हाई प्राइस में आता है, जो कि इसमें इतना ही मिलता है। बेसिक में पता नहीं क्या क्या आपको मिलेगा। जो कि स्टोरेज में भी बहुत ही अच्छा है, जो कि टूर स्कूटर है, जो कि 4.5 लाख के अंदर आता है। नेक्स्ट ईयर में लॉन्च हो जाएगा। इस स्कूटर पर इतना ही था दोस्तों। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा।